साढ़ा 35 डे का पहला हार चैलेंज तो आप जा रहे फार्म वाल नूं। टाइम बज गया सवेर के 7:30 तो अभी उठे हैं तो फार्म से जाके तुहानूं दसदे हैं अपने चूज़ियां का रिजल्ट। तो बने रहो ग्रुप दे नाल। बहुत वधिया तरीके नाल बच्चा देखो खेड रहा, नज़ारे लैन रहा तो बहुत वधिया जा रहा अज का दिन। तो रात नूं तुहानूं दसदे हां किद्दां भट्ठी ते हीटर लाने आ। आपां रात नूं फार्म च आए हैं तो भट्ठी भखाती है, टैंपरेचर वो थोड़ा जिहा घट गया ही, बच्चा इकट्ठा हो रहा ही तो अपना रात नूं टैंपरेचर बनाने वास्ते भट्ठी चलाती है। एक अद्धा हीटर लाया है तो वधिया जा रहा अज का दिन। तो 7-8 मोर्टैलिटी हुई है। बाकी इदां ही ब्लॉग च बने रहो मेरा भाई, तो कल आपां दसांगे सैकेंड डे।